रात को सोने से पहले एक गिलास गुनगुने दूध में आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर पीने से कई स्वास्थ्य लाभ मिल सकते हैं। 1। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करते हैं। इससे सर्दी, खांसी और अन्य संक्रमणों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है। 2। हल्दी पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने में मदद करती है। यह गैस, कब्ज और एसिडिटी जैसी समस्याओं को दूर करने में प्रभावी है। 3। हल्दी में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो जोड़ों के दर्द और सूजन को कम करने में मदद करते हैं।